प्रेज द लॉर्ड। जय मसीह की। प्रभु यीशु मसीह के सामर्थी नाम में आप सबका स्वागत करते हैं। आइए आज के वचन के लिए ब्रदर शारून के साथ प्रार्थना करेंगे। आप सभी को प्रेज द लॉर्ड। आइए हम प्रार्थना करेंगे। धन्यवाद करते हैं पिता परमेश्वर आज के दिन के लिए, समय के लिए। आपने परमेश्वर हमें आज का दिन दिखाया, हम आपको धन्यवाद करते हैं पिता परमेश्वर। आज हम आपके वचन को पढ़ते हैं तो परमेश्वर हम आशीषित होने पाए पिता परमेश्वर। आप मैंने वचनों को परमेश्वर हमारे दिल में परमेश्वर बसा दीजिए पिता परमेश्वर। आप परमेश्वर हमें अपने वचनों पर पढ़ने वाला और परमेश्वर चलने वाला बनाइए पिता परमेश्वर। धन्यवाद करते हैं मेरे पिता परमेश्वर, जो हम परमेश्वर पढ़ते हैं वो हम समझ आने पाए पिता परमेश्वर। मसीह यीशु के नाम से मांग लेते हैं, आमीन। आज हम पढ़ेंगे नीति वचन अध्याय 3। Proverbs चैप्टर 3। हे मेरे पुत्र, मेरी शिक्षा को ना भूलना, अपने हृदय में मेरी आज्ञाओं को रखे रहना। My son, do not forget my teachings, but let your heart keep my commandments. क्योंकि ऐसा करने से तेरी आयु बढ़ेगी और तू अधिक कुशल से रहेगा। For the length of the days of your life and peace they will add to you. कृपा और सच्चाई तुझसे अलग ना होने पाए, वरन उनको अपने गले का हार बनाना और अपनी हृदय रूपी पट्टियों पर लिखना। Let not steadfast love and faithfulness forsake you. Bind them around your neck, write them on the table of your heart, on the tablet of your heart. तो तू परमेश्वर और मनुष्य दोनों का अनुग्रह पाएगा, तू अति बुद्धिमान होगा। So you will find favor and good success in sight of God and man. तू अपनी समझ का सहारा ना लेना, वरन संपूर्ण मन से यहोवा पर भरोसा रखना। Trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. उसी को स्मरण करके सब काम करना, तब वह तेरे लिए सीधा मार्ग निकालेगा। In all your ways acknowledge him and he will make straight your paths. अपनी दृष्टि में बुद्धिमान ना होना, यहोवा का भय मानना और बुराई से अलग रहना। Be not wise in your own eyes, fear the Lord and turn away from evil. ऐसा करने से तेरा शरीर भला चंगा और तेरी हड्डियां पुष्ट रहेंगी। It will be healing to your flesh and refreshment to your bones. अपनी संपत्ति के द्वारा और अपनी भूमि की सारी पहली उपज दे कर यहोवा की प्रतिष्ठा करना। Honor the Lord with your wealth and the first fruits of all your produce. इस प्रकार तेरे खत्ते भरे पूरे रहेंगे और तेरे रस कुंडों से नया दाख मधु उमड़ता रहेगा। Then your barns will be filled with plenty and your vates will be bursting with wine. हे मेरे पुत्र, यहोवा की शिक्षा से मुंह ना मोड़ना, और जब वह तुझे डांटे तब तू बुरा ना मनाना। My son, do not despise the Lord's discipline or be weary with his reproof. क्योंकि यहोवा जिससे प्रेम रखता है उसको डांटता है, जैसे कि बाप उस बेटे को जिसे वह अधिक चाहता है। For the Lord improves him who he loves and a father's son whom he delights. क्या ही धन्य है वह मनुष्य जो बुद्धि पाए और वह मनुष्य जो समझ प्राप्त करे। Blessed is the one who finds wisdom, the one who gets understanding. क्योंकि बुद्धि की प्राप्ति चांदी की प्राप्ति से बड़ी और उसका लाभ चोखे सोने के लाभ से भी उत्तम है। For the gain from her is better than gain from silver and her profit better than gold. वह मूंगे से अधिक अनमोल है और जितनी वस्तुओं की तू लालसा करता है उसमें से कोई भी उसके तुल्य ना ठहरेगी। She is more precious than jewels
and nothing you desire can compare with her. उसके दाहिने हाथ में दीर्घऊ और उसके बाएं हाथ में धन और महिमा है। Long life is in her right hand, in her left hand are riches and honor. उसके मार्ग आनंददायक हैं और उसके सब मार्ग कुशल के हैं। Long life is her right hand. Her ways are ways of pleasantness, and all the paths are peace. जो बुद्धि को ग्रहण कर लेते हैं उनके लिए वह जीवन का वृक्ष बनती है और जो उसके पकड़े रहते हैं वह धन्य है। She is the tree of life for those who hold her, and who hold her fast are called blessed. यहोवा ने पृथ्वी की नींव बुद्धि ही से डाली और स्वर्ग को समझ ही के द्वारा स्थिर किया। The Lord by his wisdom founded the earth, by understanding he established the heavens. Clay. उसी के ज्ञान के द्वारा गहरे सागर फूट निकले और आकाश मंडल से ओस टपकती है। By his knowledge the deeps broke open, the clouds dropped down the dew. हे मेरे पुत्र, ये बातें तेरी दृष्टि की ओट में ना होने पाए। खरी बुद्धि और विवेक की रक्षा कर। My son, do not lose sight of these. Keep sound wisdom and direction. तब इनसे तुझे जीवन मिलेगा और ये तेरे गले का हार बनेंगे। And they will be life for your soul and adornment for your neck. तब तू अपने मार्ग पर निडर चलेगा और तेरे पाँव में ठेस ना लगेगी। And they will be. Then you will walk on your way securely, and your foot will not stumble. जब तू लेटेगा तब भय ना खाएगा, जब तू लेटेगा तब सुख की नींद आएगी। If you lie down, you will not be afraid. When you lie down, your sleep will be sweet. अचानक आने वाले भय से ना डरना और जब दुष्टों पर विपत्ति आ पड़े तब ना घबराना। Do not be afraid of sudden terror and of the ruins of the wicked when it comes. क्योंकि यहोवा तुझे सहारा दिया करेगा और तेरे पाँव को फंदे में फंसने ना देगा। For the Lord will be your confidence and will keep your foot from being caught. जिनका भला करना चाहिए, यदि तुझ में शक्ति रहे तो उनका भला करने से ना रुकना। Do not withhold good from those whom it is due when it is in your power to do it. यदि तेरे पास देने को कुछ हो तो अपने पड़ोसी से ना कहना कि जा कल फिर आना, कल मैं तुझे दूंगा। Do not say your neighbor, go and come tomorrow, I will give it, when you have to it with you. जब तेरा पड़ोसी तेरे पास बेखटके रहता है तब उसके विरुद्ध बुरी युक्ति ना बांधना। Do not plan evil about your neighbor who dwells trustingly beside you. जिस मनुष्य ने तुझसे बुरा व्यवहार ना किया हो उससे अकारण मुकदमा खड़ा ना करना। Do not contend with the man for no reason when he have done you no harm. उपद्रवी पुरुष के विषय में ढा ना करना, ना उसकी सी चाल चलना। Do not envy a man of violence and do not choose any of his ways. क्योंकि यहोवा कुटिल से घृणा करता है परंतु वह अपना भेद सीधे लोगों पर खोलता है। For the devil's person is an ambition to the Lord, but the upright are his confidence. दुष्ट के घर पर यहोवा का श्राप और धर्मियों के वासस्थान पर उसकी आशीष होती है। The Lord's curse is on the house of the wicked, but the blessed is the dwelling of the righteous. ठट्ठा करने वालों से वह निश्चय ठट्ठा करता है और दीनों पर अनुग्रह करता है। Toward the scorners he is scornful, but to the humble he gives his favor. बुद्धिमान महिमा को पाएंगे और मूर्खों की बढ़ती अपमान ही की होगी। The wise will inherit honor, but the fool get disgrace. Amen. प्रेज द लॉर्ड। प्रभु आप सबको बड़ी आशीष दे। जय मसीह की।
गॉड ब्लेस यू।